कफ सिरप से जो मौत का मामला है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने इस बीच 3 राज्यों को इसी के तहत नोटिस जारी किया है। मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश इन सरकारों को NHRC का नोटिस गया है। नकली कफ सिरप से बच्चों की मौत मामले में जांच करने के निर्देश दिए गए हैं। नकली दवाओं की बिक्री पर भी तुरंत बैन लगाने के निर्देश हैं। कफ सिरप से मौत का जो मामला है उस पर 3 राज्यों को बाकायदा नोटिस जारी किया गया। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है उसने इस पूरे मामले में सख्ती बरती है। साथ ही राज्यों को निर्देश दिए गए हैं कि बच्चों की मौत के इस मामले में जांच पड़ताल की जाए। अगली खबर का रुख करेंगे हरियाणा के फरीदाबाद से। खबर है, अचानक से यहां पर चलती कार में भयंकर आग लग गई। आग इतनी भीषण थी कि उसमें सवार ड्राइवर को कार से निकलने का मौका ही नहीं मिला। कार के साथ वो भी जिंदा जल गया, जिससे उसकी दर्दनाक मौत हो गई। क्योंकि अचानक चलती कार में भीषण आग लग गई, जो इतनी भयंकर थी कि कार से ऊंची ऊंची लपटों के साथ धुएं का गुबार उठने लगा। जिस वक्त हादसा हुआ, ड्राइवर कार में ही मौजूद था। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस पहुंच गई, जिसके बाद आग बुझाने का काम किया गया, लेकिन तब तक कार पूरी तरह जल चुकी थी। जिस वक्त कार में आग लगी उसमें ड्राइवर मौजूद था। क्योंकि गाड़ी लॉक होने की वजह से वो बाहर नहीं निकल सका, जिसकी वजह से ड्राइवर अंदर ही जिंदा जल गया। पिंक सिटी जयपुर से हैरान कर देने वाला वीडियो सामने आया, जिसमें यहां रहने वाली एक जर्मन महिला ने अपने पड़ोसियों पर आरोप लगाए हैं। इस महिला ने हरासमेंट के आरोप लगाए हैं अपने पड़ोसियों पर। महिला ने अपने घर के बाहर लोगों को गाली गलौज करते तस्वीरों को शेयर किया। और जर्मन महिला फर्राटेदार हिंदी बोल रही है। महिला का आरोप है कि पड़ोसी लगातार उसके घर के बाहर हंगामा करते हैं, गाली गलौज करते हैं। 10 लोग है, गुस्सा है और वो 10 लोग हम हरस कर रहे हैं। मैं पूरा कहूँगी। जर्मन महिला के घर के बाहर इकट्ठा पड़ोसी भी गुस्से में हैं। पड़ोसी लगातार महिला को बाहर निकलने की धमकी देते रहे। गुस्साए पड़ोसियों ने महिला के घर में तोड़फोड़ की, घर में जबरन घुसने की कोशिश की और जर्मन महिला का फोन भी छीनने की कोशिश की। इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। वाराणसी में मुख्यमंत्री योगी के अधिकारियों के साथ बैठक है। अधिकारियों को सख्त निर्देश उन्होंने दिए। सरकारी जमीन से अवैध कब्जे हटाए जाएं, कहा गया है सख्त निर्देश में। अधिकारी सुनिश्चित करें इस बात को कि कोई भी गरीब की जमीन कब्जा न पाए। सीएम योगी ग्राम पंचायत सचिवालयों को ग्रामीणों के लिए सुविधा केंद्र बनाने का निर्देश देते नजर आए। ग्राम पंचायत सचिवालय से निवास, आय, जाति प्रमाण पत्र जारी किए जाने की व्यवस्था हो, ये भी कहा गया। खबर हैदराबाद से, जहां पर पेट्रोल पंप पर एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। यहां पेट्रोल भरवाने आई एक कार में अचानक आग लग गई। मौके पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। पेट्रोल पंप पर धुएं का गुबार भी नजर आया। और सुलगती कार से उठते धुएं के गुबार की ये तस्वीरें हैदराबाद के पंजागड्डा पेट्रोल पंप की है, जहां एक कार पेट्रोल भरवाने के लिए रुकी, तभी अचानक कार के गोले में बदल गई। वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह कार से उठ रही आग की लपटें विकराल होती जा रही हैं। लोगों में अफरा तफरी मची हुई है। कोई बाल्टी में पानी लेकर आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहा है, तो कोई कार को पेट्रोल पंप से बाहर ले जाने की। लोग धक्का मारकर कार को बाहर ले गए। गनीमत रही कि समय रहते दोनों कार सवार तुरंत बाहर निकल गए। वहां मौजूद कर्मचारियों ने तुरंत फायर ब्रिगेड को घटना की जानकारी दी। समय रहते आग पर काबू पा लिया गया और बड़ा हादसा टल गया।